जदि आपण को बारंबार छिंक हेउथाए, ऋतुर परिवर्तन रे बारंबार थंडार शिकार होती, नहले बारंबार आपण को कॉमन कोल्ड हेउची, ताहले ए भिडियोटी आपणक पाई। राकेश हेल्थ टिप ओडिया रे आपन को स्वागत। जानिबा आसंतु मुख्यतः कॉमन कोल्ड काहींकी होता है, कॉमन कोल्ड हेले आपण कोन करिवे, मेडिसिन कोन नेबे एवं नेचुरल उपाय रे केमिति आपण ताको ठीक करिवे एवं प्रिवेंटिव केमिति आपण को ठंडा हेबो नाही जानिबे केमिति बा आपण ताको रोकिबे केमिति। प्रथमतः ऋतुर परिवर्तन रे बारंबार आपण को कॉमन कोल्ड होता है। 6 मिलियन रु अधिक लोक ए कॉमन कोल्ड रे शिकार होती प्रत्येक वर्ष। कॉमन कोल्ड हेले आपण को बारंबार जेमिति लक्षण आकार रे बारंबार आपण को छिंक हेबा, रनिंग नोज किंबा नाकरू पानी बाहरिबा, गला बसी जिबा, आपण को काश हेबा, हल्का ज्वर हेबा, मुंड बिंधिबा, देह हाथ बिंधिबा, संगे संगे आपण को काश हेबा, ये सब आपण को कॉमन कोल्ड लक्षण। कॉमन कोल्ड हेले आपण कोन करिवे, चलंतु जानिया प्रथमे नेचुरल रेमेडीज आपण नेचुरली केमति ठीक करिवे। प्रथमतः जेते बेले आपण कॉमन कोल्ड अटैक हेउची सेही समय रे आपण ए पद्धति करंतु, जहा फल रे आपण को जल्दी किबा शीघ्र आपण कॉमन कोल्ड ठीक हे जीवो। आपण गोलमरीच, जिंजर बा अदा, पान एवं तुलसी पत्र को फुटांतु, फुटिला परे छाणी आपण तार काढ़ा बनांतु, सेही काढ़ा को आपण सकाळ एवं संध्या खांतु। 2-3 दिन रे आपणकर जो कॉमन कोल्ड किबा गला बसी जाइथिबा ए सब लक्षण आपण ठीक हे जीवो। काहे कि ना एथिरे आपणकर एंटी इन्फ्लेमेटरी हेत आपण एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टी अछि। नहेले आपण कोन करिवे, महू सहित आपण हळदी एवं जिंजर रस मिसई एक हल्का हल्का मतलब पेस्ट बनइबे, सकाळ एवं संध्या आपण ताको नियंतु। आपण नेचुरल उपाय रे तुलसी पत्र को सेवन करंतु। महू एवं तुलसी पत्र मध्य केबे केबेति आपण को ठंडा मतलब रोग प्रतिशक्ति आपण को बढ़े थाए। विटामिन सी नियंतु, जेमिति आपणकर जो कमला लेंबू किंबा जो थिरे आपण विटामिन सी अधिक अछि आपण से जिंस को नियंतु। आपण वार्म वाटर सकाळ एवं संध्या पियंतु, जहा फल आपण कॉन्स्टिपेशन हेबो नाही। कॉन्स्टिपेशन न हेले आपणकर जो कॉमन कोल्ड देखंतु, कॉन्स्टिपेशन रो कॉमन कोल्ड रे डायरेक्ट लिंक रहउची। आपण पेट ठीक रहिले आपण को रोग प्रतिशत भल रहबो, आपण को रोग हेबो नाही। आपण उषम पानी रे लूण पके कुली करंतु सकाळ संध्या। एई सब आपण नेचुरल उपाय करले आपण को ठंडा सर्दी हुए नाही। जानिबा मेडिसिन, आपण कोन मेडिसिन व्यवहार करिवे। मुख्यतः कॉमन कोल्ड रे आपण केबे भी एंटीबायोटिक रो व्यवहार करंतु नै। प्रथम दिन रे आपण पैरासिटामोल जोटा आपन को एंटीपायरेटिक आपन को मुंड बिंदा सहित आपनकर देह रे हल्का हल्का उत्ताप को मध्य कमेइबो, देह बथा मध्य कमेइबो। आपन पैरासिटामोल लियंतु। आपन एंटी हिस्टामिन्स बा एंटी एलर्जिक लिवोसेट्रिजिन एवं मॉन्टेलिकास्ट याको आपन नियंतु संध्या रे खाली पेट रे। आवश्यक पड़िले आपण भापकेप इस्तेमाल करि पारिबे। भापकेप नेबा द्वारा आपनकर साइनोसाइटिस प्रॉब्लम नले आपन नाकर समस्या एवं छिंक मध्य आपनकर कमी थाए। जदि आवश्यक पड़े आपण एजिथ्रोमाइसिन दिन को गोटाए 5 दिन नियंतु। केबे केमिति अधिक काश हेले आपण एमोक्सिसिलिन संगरे आपनकर पैरासिटामोल, एंटी हिस्टामिन्स बा लेवोसिट्रिजिन मॉन्टेलिकास्ट एवं कफ सिरप आपण चाटी व्यवहार करि पारिबे। यहा करिबा द्वारा आपनकर जो कॉमन कोल्ड छिंक, नाकरू पानी बाहरिबा, बारंबार आपण को छिंक हेबा किंबा मुंड बिंधा एवं काश या आपनकर ठीक हिते पारे। जदि आपण याको ठीक न करंती आगामी दिन रे या आपनकर आस्थमा, ब्रोंकाइटिस ए सब रोग रे परिणत हेई पारे। किंतु मुख्य जिनिस आपण केमिति प्रिवेंट करिवे बा आपण निवारण केमिति करिवे। मुख्यतः आपनकर सीजन चेंज रे आपण डायरेक्टली फैन मतलब जो जे फैन आपण को मुंह रे बा हेड रे पडुची ताको आपण व्यवहार करन, मतलब से जगह आपण दूरे जानतु। मतलब आपण फ्रिज पानी पीबे नाही, फ्रिज रे थिबा जिनिस को आपण तुरंत खांतु नाही, किछ समय बाहर रखिला पर आपण खांतु। जो माने को डस्ट एलर्जी
बाहर को गला माने आपण रुमाल पिंधंतु, मास्क पिंधंतु, हेलमेट दियंतु। जो माने को अत्यधिक मात्रा ठंडा होता है से माने जो माने को कॉमन कोल्ड हेची तांको दूरे रहंतु, कारण आपण डिया रोग आपण अन्यटू आपण को जल्दी रिकवरी मतलब जल्दी आसी पारिबो। आपण उषम पानी सबले कुली करंतु, ठंडा पानी रे गाधांतु नाही। आपण विटामिन सी बहुत मात्रा रे खांतु, जोटा आपण रोग प्रतिरोधक शक्ति बढ़ेइबो। आपण ग्रीन वेजिटेबल खांतु, हेल्दी रहंतु, भल भल फ्रूट खांतु, सलाड खांतु, वेजिटेबल खांतु। नहले आपण देखंतु मुख्यतः आपण कोन करिवे, आपण बेसी धूली कि धुआ जगह को आपण जानतु नाही, जहा द्वारा आपण एलर्जी देखंतु हमर एलर्जी गोटे वीडियो अछि, लिंक मध्ये डिस्क्रिप्शन रे अछि, एको आपण देखि पारिबे। जो मान को बारंबार एलर्जी होउची केमिति आपण एलर्जी रोकिबे ताको आपण देखि पारिबे। एलर्जी रो मुख्यतः छिंको थंडारो सर्दी एवं ब्रोंकाइटिस आस्था मध्ये हेई पारे। केबे केमिति आपण उषम पानी कुली करंतु, नाक को सफा रखंतु, नजाल ड्रॉप पकांतु। केबे केमिति कॉमन कोल्ड नाकल ड्रॉप मध्ये आपण को बहुत बेनिफिट होता है, सी मध्य करंतु। ये सब थिला आपण को नेचुरल होम रेमेडीज, किछि मेडिसिन सहित आपण को किछि एडवांटेज मतलब किछि आपण को निवारण। राकेश हेल्थ टिप रे वीडियो आपण को भल लागिले वीडियो को लाइक करंतु, शेयर करंतु, चैनल को सब्सक्राइब करंतु एवं ये वीडियोटी आपणकर परिवार वर्ग को पठांतु। जो माने ठंडा रे बारंबार आक्रांत होउचंती से माने वीडियो देखंतु, उपकार पांतु। एवं राकेश हेल्थ टिप ओडिया रे आपण ए वीडियो को देखिथिबारु आपणको अशेष धन्यवाद। जय जगन्नाथ।